तो किसान साथियों, न्यू हॉलैंड का ट्रैक्टर चाहिए या फार्म ट्रक का सेकंड हैंड ट्रैक्टर आपके लिए लेके आए हैं अवतार मोटर न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर एजेंसी चरखी दादरी में। तो सबसे पहले ट्रैक्टर है फार्म ट्रक 60 EPI 15 मॉडल 3.5 लाख रुपए इसका प्राइस है। फार्म ट्रक चैंपियन 2012 मॉडल 2,25,000 इसका प्राइस है। न्यू हॉलैंड 3630 12+3 UG गेयर 2019 मॉडल 5,25,000। न्यू हॉलैंड 3630 प्लस 2011 मॉडल 2,90,000। और ये है फार्म ट्रक 60 EPI T20 सुपर मैक्स 2019 मॉडल 5 लाख रुपए। और ये है न्यू हॉलैंड 5620 2021 मॉडल 8.5 लाख रुपए इसका प्राइस। किसान साथियों, ऐसे ही वीडियो पाने के लिए लाइक फॉलो सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।